दोस्तों मेरे पास आई हुई होंडा एविटर गाड़ी है। ये गाड़ी के अंदर जो होता है साउंड बहुत आ रहा था, जो होता है क्लच साइड जिसे जिसे आप किक मारते हो उस साइड में बहुत आवाज़ आ रहा था ये गाड़ी के अंदर। अभी ये नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, अभी वीडियो शुरू से लास्ट तक देखेंगे बराबर आपको परफेक्ट समझ में आ जाएगा कि किस लिए गाड़ी में साउंड आ रहा था। दोस्तों मेरे पास आया हुआ है होंडा एविटर गाड़ी है। गाड़ी का नाम देख लीजिए। गाड़ी में क्या हो रहा है, गाड़ी चलने के टाइम में बहुत साउंड आता है। अब साउंड किस लिए आता है इसका जो आपको बताता हूँ। पहले आपको इसको सुना देता हूँ जो साउंड होता है। पहले स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करने के बाद आपको सुनाता हूँ कैसे इसका साउंड आता है। अब ये गाड़ी देखिए स्टार्ट हो गया। अब इसका साउंड सुनिए। इसका जो साउंड होता है, इसका साउंड आने के देखिए वापस दिखा दे रहा हूँ। इसका जो साउंड होता है दो तरीका साउंड इसका होता है। इसका जो क्लच कवर पहले ओपन करना पड़ता है, इसको जो बोलते हैं क्लच कवर। क्लच कवर ओपन करने के लिए आपको समझ लो ये इधर का एक आता है फुटरस जिसको बोलते हैं, पतरा लगा हुआ रहता है, ओपन करना पड़ता है। ओपन करने के बाद इसको क्लच कवर ओपन करना पड़ता है। कभी क्या होता है क्लच पुल्ली, जो क्लच जिसमें फिटिंग होता है उधर बड़ा सा गियर पुल्ली आता है, पुल्ली का जो बैरिंग जाता है उसका भी आवाज़ आता है। अगर उसका आवाज़ नहीं है तो गियर बॉक्स का जो बैरिंग होता है गियर बॉक्स का भी आवाज़ आ सकता है। इसको ओपन करता हूँ, ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि किस चीज़ का आवाज़ ये है जो साउंड आ रहा था। अब ये देखिए पूरा जो क्लच कवर होता है मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद अभी इसको जो होता है नट 19 नंबर का, अब इसको ओपन करता हूँ। ओपन करके फिर आपको दिखाता हूँ कैसे आप उसको पता लगा सकते हैं कि गाड़ी का क्लच पुल्ली ख़राब है या अंदर का बैरिंग ख़राब है। अभी ये देखिए क्लच का जो होता है, अभी वापस इसको मैं आपको रिपीट करता हूँ। अभी गंदा है, आपको ऐसे बता दे रहा हूँ मैं। बाद में इसको अच्छे से क्लीन करके इसको बोलते सफ़ा करके मैं फिटिंग करूँगा। ये जो बैरिंग होती है, यहाँ एक बैरिंग लगी हुई है, एक बैरिंग और अंदर लगा हुआ रहता है। तो देखिए अंदर एक बैरिंग लगा हुआ है, इसके अंदर जो आपको दिख रहा होगा बैरिंग, वो बैरिंग का अगर आवाज़ आ रहा है तो आपको कैसे चेक करना है आपको बता दे रहा हूँ मैं। ये देखिए पहले इसको यहाँ इसको फिटिंग किए। फिटिंग करने के बाद आपको खाली ये घुमाना है। जब पूरा बेल्ट निकाल लिया, बेल्ट देखो बाहर निकाल दिया हूँ मैं। ये देखिए तभी इसको देखो आवाज़ ज़रा से भी नहीं आ रहा। देखो सुनिए, ये देखिए अगर इसका समझ लो आपने ब्रेक पकड़ लिए, ब्रेक पकड़ने के बाद आपने ऐसे किया, देखिए अगर आपको ज़्यादा साउंड आ रहा है समझ लेना 100% इसका बैरिंग ख़राब है। अभी जो क्लच पुल्ली होता है इसका बैरिंग नहीं ख़राब है। अब आपको दिखा रहा हूँ मैं बिल घुमा के। ये देखिए अभी इसका अंदर का जो होता है गियर बॉक्स उसका बैरिंग ख़राब हो चुका हुआ है। बैरिंग को आपको अगर चेंज करना है समझ लो इसमें बैरिंग जितना है सब बैरिंग पूरा ख़राब हो चुका हुआ है। तो इसमें जो है पानी जाके समझ लो ऑयल का मिक्स हो गया, पूरा एकदम ख़राब हो चुका हुआ। तो बैरिंग इसलिए ख़राब होता है, जनरली गियर बॉक्स का बैरिंग ख़राब नहीं होता है। तो अभी इसको ओपन करने के लिए आपको ये सब चीज़ जैसे मैंने बताया सब ओपन करना पड़ता है। बाद में जो पीछे का बिल होता है जो 24 नंबर का नट उसको खोलना पड़ता है। बिल ओपन करने के बाद आपको पूरा ये जो नट होता है, इधर देखिए 10 नंबर का बोल्ट है पूरा। ये देखिए आपको दिखा दे रहा हूँ मैं से 1 2 3 4 5 6 7 बोल्ट आपको 10 नंबर का ओपन करना है। ओपन करने के बाद फिर आपको आप सोचोगे ये साइड निकलेंगे, ये साइड नहीं निकलता है, पीछे साइड निकलता है पूरा। अभी उसको ओपन करके फिर आपको दिखा रहा हूँ मैं इसका कितना बैरिंग का ख़राब हो चुका हुआ है। अभी मैंने ओपन कर चुका हूँ। ये देखिए इसका जो बैरिंग होता है पूरा इसके अंदर पानी जाके समझ लो ये ख़राब हो चुका है। ये देखिए इसका जो पानी आप सोचोगे कहाँ से जाता है, पाइप पानी जाने का जो होता है जगह आपको ये दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से एक पाइप लगा हुआ है, तो इसको हम लोग बोलते हैं एयर पाइप। ये जो अंदर का होता है जैसे हवा होता है एयर लेता है इसके अंदर, तो इसके वजह से बाहर आ जाता है। क्योंकि ये अंदर का पूरा पैक रहेगा तो कभी भी ऑयल सील फाड़ देता है। इसलिए कंपनी ने क्या किया है, इसको एयर पाइप दिया हुआ है। एयर पाइप का मतलब हवा जाना बाहर। तो इसका पाइप देखिए यहाँ से कट हो गया हुआ है। कट की वजह से क्या होता है, जब गाड़ी वॉश होता है, गाड़ी धुलती है, तो इसके थ्रू से पानी इसमें चले जाता है। पानी जाने के बाद इससे ऑयल का भी देखिए ऑयल की कंडीशन कैसे है, ये इसी तरीका हो जाता है, ख़राब हो जाता है।
अगर आपने जैसे सर्विस की है, अगर आपने कोई भी मैकेनिक के पास अगर खुला के चेक करा दिए तुरंत, जैसे 1 या 2 दिन में, तो आपकी गाड़ी का जो वायरिंग होता है पूरा बच जाएगा। नहीं तो पैसे जैसे ये गाड़ी का साउंड आ रहा था वैसे आपकी भी गाड़ी में आ सकता है। तो अभी ये गाड़ी का वायरिंग है पूरा टोटल, इसमें 6 वायरिंग आता है, 6 के 6 वायरिंग पूरा इसमें चेंज करना पड़ेगा। और आपको बताऊंगा ये वीडियो के अंदर वायरिंग का पूरा, आपको 6 वायरिंग का नंबर बता दूंगा, कौन कौन से नंबर इसमें बैठता है। बाद में आप बहुत ईजी से बैठा सकते हो। ओपन करने के लिए आपको पूरा एक क्लच कवर इसको जो होता है पूरा ओपन करोगे तभी आप इसको गियर बॉक्स खोल सकते हो। इसको बोलते हैं गियर बॉक्स, तभी खोल सकते हो आप। ऐसा अगर सोचोगे शॉर्टकट में काम हो जाना चाहिए तो इससे नहीं होता है, पूरा ये गाड़ी को ओपन करना पड़ता है। अभी पूरा वायरिंग लेके आऊँगा, वायरिंग आपको बताऊँगा कौन कौन से वायरिंग इसमें बैठता है। इसमें आपको मैं बताने जा रहा हूँ गियर बॉक्स में कौन कौन से वायरिंग लगता है। ये देखिए, इसका जो नंबर होता है ये आपको इसमें अभी इसका नंबर है 6, ये देख लीजिए 6201। ये जो वायरिंग नंबर होता है आगे एक्टिवा का जो होता है आगे का बिल उसमें यूज होता है। इसमें 2 वायरिंग लगता है, देखिए 6201, ये 2 वायरिंग हो गया हुआ है। और एक वायरिंग लगती है जो स्प्लेंडर का बिल वायरिंग होता है, जो स्प्लेंडर का आगे का जो बिल होता है उसमें लगता है। देखिए इसमें आपको ये देखिए ये नंबर 6301, ये वायरिंग नंबर ये हो गया हुआ है। अब और बताता हूँ दूसरा कौन लगता है। 3 वायरिंग हो गया हुआ है। अब चौथी वायरिंग, जो चौथे वायरिंग का नंबर है ये नंबर देखिए आपको दिख रहा होगा 6202, ये वायरिंग नंबर 1 हो गया हुआ है। और एक वायरिंग का नंबर है देखो 6204, ये कितना वायरिंग होगा 1 2 3 4 5 और ये 6 वायरिंग हो गया है। ये पीछे जो बिल का होता है उसका बिल का वायरिंग है, देखिए 6, आपको इसमें ये देखिए इधर 6004, ये वायरिंग नंबर है गियर बॉक्स का। कितना वायरिंग आता है और वापस दिखा दे रहा हूँ मैं, वापस आपको रिपीट कर दे रहा हूँ। ये बिल वायरिंग लगता है जो एक्टिवा का, इसका है 6201 है। और एक 62, ये देखिए ये जो स्प्लेंडर का लगता है आगे का बिल वायरिंग 6301, ये वायरिंग नंबर स्प्लेंडर लगता है। और ये स्पेशल करके इसको वायरिंग में जो होता है पीछे बिल का इसका फिटिंग होता है। और जो होता है ये बड़ा वाला वायरिंग ये एक्सल में फिटिंग होता है। और ये वाला वायरिंग ये आगे एक्सल में फिटिंग होता है, जिसे यहाँ लगा हुआ रहता है। और ये वाला वायरिंग यहाँ लगता है, ये देखिए। और जो बड़ा वाला वायरिंग है ये इसमें फिटिंग होता है। और इसमें ये देखिए, और आपको दिखा दे रहा हूँ मैं, 2 वायरिंग यहाँ हो गया। और जो होता है जो स्प्लेंडर जो वायरिंग बताया था एक यहाँ लगता है और 2 वायरिंग होता है ये इसमें फिटिंग होता है। जो छोटा गियर होता है इसमें बड़ा भी गियर लगा हुआ रहता है, देखिए इसमें होता है। अभी पूरा मैं फिटिंग कर दे रहा हूँ, मैं गाड़ी का पूरा वायरिंग फिटिंग कर दे रहा हूँ। वायरिंग कहाँ कहाँ बैठता है वो बैठता है। एक इसमें बैठता है 6004, इसमें बैठता है। और इसमें जो बताया था एक्टिवा का एक इसमें बैठता है, स्प्लेंडर का एक इसमें बैठता है। देखिए अगर आप उसमें उल्टा सीधा लगाने जाओ देखो नहीं बैठेगा, ये वाला वायरिंग यहाँ नहीं बैठेगा, ये वायरिंग इधर नहीं बैठेंगे, वायरिंग अपनी जगह बैठेगा। और ये वाला देखिए अपनी जगह बैठ जाएगा बराबर। और ये जो वायरिंग होता है यहाँ बैठेगा। फिर इसके ऊपर जो होता है वाइट सील आता है इधर, ये देखिए वाइट सील ऐसे नहीं लगाना चाहिए, ये वाइट सील ऐसे आता है। और जो वायरिंग होता है और आपको अभी दिखा दिया 1 2 3 वायरिंग बैठा, 3 वायरिंग अंदर बैठता है। आपको बता अंदर कहाँ बैठता है आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। ये देखिए एक यहाँ बैठता है, आपको दिख रहा हूँ एक यहाँ बैठता है। देखिए 1 2 वायरिंग। जो अभी जो इधर का आपको दिख रहा होगा ये जो ऊपर का सील लगा हुआ है, सील निकाल के लगाना चाहिए। कोई भी वायरिंग अगर सील लगा हुआ तो सील इसको निकाल के करना चाहिए, क्योंकि इसमें पूरा वाइट रहता है
तो सील की ज़रूरत नहीं है, इसको सील ओपन करके लगा देना, फिटिंग कर देना चाहिए। अब इसको पूरा फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग करने के बाद फिर आपको उसका साउंड पूरा भी मैंने कंप्लीट फिटिंग कर दिया। कंप्लीट फिटिंग करने के बाद ये जो आपको पता रहा था पाइप, जो पाइप के थ्रू से जो इसमें पानी गया हुआ था, वो पाइप मैंने नया डाल चुका हूँ। मार्केट में मिलता है बहुत ईजी से, आप इसको लगा सकते हो, क्योंकि वो पाइप कटने के बाद इसके अंदर से पानी चले जाता है, या पानी या ये कभी कभी लबड़ा बाहर आ जाता है, उसकी वजह से भी पानी जाता है, तो गैस बॉक्स का जितनी वायरिंग है वो ख़राब हो जाता है। जिस तरीके आप गाड़ी खुली है उसी तरीके आपका भी गाड़ी खुल सकता है, क्योंकि आप ध्यान देना चाहिए। ये पाइप अगर कट गया है तो आपको पूरा इसको चेंज कर दोगे खोल के, तो आपको कम खर्चा आ जाएगा, नहीं तो आपकी गाड़ी में ज़्यादा खर्चा आ जाता है, क्योंकि पूरी पानी जाने के बाद पूरा वायरिंग ख़राब हो जाता है। ख़राब की वजह से भी इसमें जब पानी जाता है तो इसमें साउंड आता है। साउंड आना जब एक बार चालू हो गया तो सोचोगे वायरिंग फिर रिपेयरिंग नहीं होता है, फिर इसको बाद में चेंज करेंगे तो अच्छा रहता है। आप इसी को ग्रीसिंग करके ऑयलिंग करके आप यूज़ करोगे, फिर उसके बाद में फिर थोड़ा दिन चलेगा, बाद में फिर आवाज़ चालू हो जाता है, इसलिए पूरा वायरिंग चेंज कर देना चाहिए। अभी देखिए मैं घुमा दे रहा हूँ, ये देखिए अभी साउंड इसमें ज़रा से भी नहीं आ रहा है। अब इसमें वापस रिपीट कर रहा हूँ, गियर बॉक्स का जो साउंड है, गियर बॉक्स का वायरिंग है, आपको अगर चेंज करना है तो पूरा ये जो कवर होता है, क्लच कवर, पूरा ओपन करने के बाद जितना जैसे ओपन हुआ है इसी तरीके आप ओपन करके आप कोई भी वायरिंग गियर बॉक्स में अगर नया आपको यूज़ करना है, नया लगाना है, तो आपको ये पूरा चीज़ ओपन करना पड़ेगा। आप शॉर्टकट में वायरिंग इसमें कोई भी चीज़ वायरिंग नहीं डाल सकते हो।